नमस्ते। गर्मियों का टाइम आ चुका है एंड वी आर ऑल गोइंग टू बी यूजिंग एसीज, कूलर्स एटसेट्रा। तो क्या आपके बच्चे को एसी से दिक्कत हो जाती है? एसी ऑन करते ही उसकी खांसी शुरू हो जाती है? इट इज नॉट द एसी विच इज कॉजिंग अ प्रॉब्लम, इट इज अ पुअर मेंटेनेंस विच इज गिविंग द चाइल्ड प्रॉब्लम्स। तो अ फ्यू टिप्स कि आपको क्या ध्यान रखना है ये समर सीजन में। एसी के फिल्टर्स को रेगुलरली क्लीन रखिए। टेम्परेचर 24 to 26 डिग्रीज के बीच में आइडियल होता है। इससे कम टेम्परेचर्स या बहुत ठंड की वजह से बच्चे को तकलीफ हो सकती है। एंड अवॉइड सडन चेंज इन टेम्परेचर। फॉर एग्जाम्पल, रात को एसी चल रहा है, बच्चा उठता है और दरवाजा खोल के बाहर भाग जाता है जहां टेम्परेचर कुछ और है, एंड दिस विल ट्रिगर, दिस सडन चेंज ऑफ टेम्परेचर विल ट्रिगर हिज कॉफ, एंड स्पेशली सो अगर उसको एलर्जीज की तकलीफ है या एस्थमा की तकलीफ है। सो टेक दीज प्रिकॉशंस एंड एंजॉय योर समर्स इन अ हेल्दी वे। थैंक यू।